नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश सोरी आपका थोड़ी डिजिटल में स्वागत करता हूँ। आज मेरे पास है बोया का माइक। आज इसकी साउंड क्वालिटी चेक करने वाले। अब तो आप सुन सकते हो मेरी साउंड ऐसी नहीं आ रही होगी। इसको लगा के ट्राई करते हैं। तो आप देख सकते हो मेरी साउंड में इफेक्ट आता रहा होगा और आप इसकी ध्वनि सुन सकते हो। और इसको हटा के देखते हैं। और साउंड में रात दिन का फ़र्क है। आप इसको परचेज कर सकते हो। आप इसे अमेजोन या फ्लिपकार्ट से मंगवा सकते हो। बहुत अच्छा माइक है। मिलते हैं अगले इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।